तुम्हें अब क्या चाहिए? मेरा 10 दिन बाद जन्मदिन है। गांव के सभी लोग वहाँ आएंगे। मैं चाहता हूँ तुम भी आओ। तुम आओगे ना? वो मैं। चलो भी, मुझे फर्क नहीं पड़ता कि वो आए या ना आए, तुम्हें आना ही पड़ेगा। और ऐसा क्यों? क्योंकि शायद तुम मेरे एकमात्र मित्र हो। तुम भी मेरे एकमात्र मित्र हो। तुमने मुझे क्यों बख्शा? मैंने तुम्हें पहले ही बताया था, तुम ही एक मेरे मात्र मित्र हो। अब तुम जा सकते हो। लेकिन तुम्हें नहीं लगता कि मैं? मुझे लगा तुम आत्मिक मोती हो और मैं राक्षसी दवा तुमसे कई ज्यादा ताकतवर। अब बच्चा मत बनो। मैं एक देवती हूँ। तुम्हारा भाग्य तुम बनाते हो। कोई तुम्हें नहीं बता सकता कि तुम क्या बनोगे।